अभी तो मुर्गी तो 10 डेज हो गया, अभी 10 डेज हो गया। अभी अभी मुर्गी पानी कैसा पिएगा? अभी तो इसको निकालना पड़ेगा, इसको तो अभी निकालना पड़ेगा। अभी पानी अनुकूल लेवल को पूरा इतना तक रखना पड़ेगा, इतना तक रखना पड़ेगा ना यारा, इधर तक इतना। अभी पानी पिएगा ना मुर्गी तो अभी इसको छोड़ देगा, अभी इसको भी छोड़ देगा पानी। अभी मुर्गी बड़ा हो गया, 10 डेज का हो गया। अभी निकोल लेवल को इतना इतना ऊपर उठाना पड़ेगा, इतना ऊपर तक उठना पड़ेगा। इतना सभी मुर्गी तभी तो उसका इधर से कूद के अभी निपुल से पानी पिएगा। अभी 10 दिन का हो गया ना, अभी कैसा उठाएगा निपुल को? इसको खोलेगा, इसको खोल के थोड़ा वही पीछे का जो उसका पीछे का जो आ रहा है उधर का, इसको देख के अभी इसको भी थोड़ा बढ़ाएगा, इसको लेवल को देखेगा कितना होगा, इतना लेवल तक रखेगा। अभी तो मुर्गी आराम से पी पाएगा, आराम से पानी पिएगा। अभी दूसरा साइड पर जाएगा, अभी ये नीचे पड़ा है, अभी ये पाइप नीचे है। अभी इसको कितना पड़ेगा, इसको खोलेगा, खोल के अभी इतना तक रखेगा, और इधर का पीछे का जितना हुआ इतना तक रखेगा, इतना तक रखेगा। थोड़ा वो क्या करेगा, बस इतना होगा, इतना होगा। जब मुर्गी बड़ा हो जाएगा, जब मुर्गी छोटा था इतना था और 2 लाइन में था, जब मुर्गी थोड़ा बड़ा हो गया इतना आ गया, जब मुर्गी पूरा बड़ा हो जाएगा तो इतना आएगा, जब मुर्गी और 3 महीना का ज़्यादा हो जाएगा तो पूरा इतना आएगा। मुर्गी के लिए जाँच करके पानी पिएगा ना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। वीडियो तो आप लोग सब्सक्राइब ही नहीं करते, कंटेंट अच्छा नहीं है, सब्सक्राइब कर दो थोड़ा। मेरा 36 पूरा 100 कर दो, 100 प्लस कर दो। अभी थोड़ा हो रिक्वेस्ट करता हूँ, फार्म में काम करता हूँ, गरीब आदमी हूँ, थोड़ा सपोर्ट कर दो।